हाय हेलो फ्रेंड्स, मेरी प्रिज में आपका स्वागत है। आज मैं बेनेड्रिल सिरप के बारे में जानकारी देती हूँ। जानकारी देने से पहले आपसे विनती है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, बेनेड्रिल सिरप को खांसी, सर्दी, गले में खराश, रनी नोज, स्नीजिंग आदि के उपचार के लिए यूज़ किया जाता है। फिर से बताएं फ्रेंड्स, बेनेड्रिल सिरप को खांसी, सर्दी, गले में खराश, रनी नोज, स्नीजिंग आदि का उपचार के लिए यूज किया जाता है। बेनेड्रिल सिरप को जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी मैन्युफैक्चर करता है। इसका दाम 150 ml का बॉटल के लिए 108 रुपीस। इसमें डाइपिनेड्रमिन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट और एथेनॉल इंग्रेडिएंट्स मिला हुआ है। डाइपिनेड्रमिन एक एंटी हिस्टामिन दवा है। इससे सर्दी, रनी नोज, स्नीजिंग कम होता है फ्रेंड्स। अमोनियम क्लोराइड खांसी को कम करता है। सोडियम सिट्रेट ये बलगम को तोड़ता है, इससे खांसी जल्दी कम होती है। एथेनॉल भी खांसी को कम करता है। इस सिरप को 4 घंटे में एक बार 2 टीस्पून लेना चाहिए। इससे नींद आना, उल्टी आदि साइड इफेक्ट हो सकता है। बेनेड्रिल सिरप को इस्तेमाल करके ड्राइविंग और मशीनरी ना चलाइए, क्योंकि इससे नींद आ सकती है। दोस्तों, कॉफ और कोल्ड के लिए बेनेड्रिल सिरप एक बेस्ट सिरप है। ठीक है फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।